हेलो वेलकम टू गाइस, स्वागत है एक और न्यू ब्लॉग में। आज आए हम इधर जंगल में घूमने के लिए और ट्रैक्टर में मट्टी भरेंगे। अब दोस्त भर रहे हैं, मैं भी भरूंगा। अब मट्टी जा रही है घर के लिए। नए ट्रैक्टर का स्वागत कर रहे हैं। नए ट्रैक्टर लाए ना हम, पिछले ब्लॉग में दिखाया था आपको। अभी धूप हो रही है बहुत ज़्यादा, देखते हैं कै मिनट में भरता है ट्रैक्टर। अभी बताएंगे हम आपको कितने टाइम में भर जाएगा। उधर कितने टाइम भर जाओ। हाँ भैया, इंस्टाग्राम रील बन रही है, वहाँ पल्लंग बना रहे हैं। छोटे बाप तेरे पीछे करके लगाता संजू यार। नहीं यहाँ नहीं तो भर जाती के, यहाँ तो पीछे पुच्छी आप लगा के खुदेगी ना। ले दिखाइयो There's no mercy in this world, just hunger, thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? भरो कुका भाई, खाबरो बेकार है, नहीं भर जाती और मट्टी सब। हाँ मैं बेकार हूँ भैया, खैर वो नहीं बेकार हूँ। बात बन जाएगी, आ रहे नीचे आने करके बेकार है वो। खाबरो पुराने वो जानने लग रही ना, पर फावरे न पर कुका लिया मट्टी देती भर के लाया भैया। हम आते घर के लिए बहुत अच्छी है। तीन तुम दिया चेक करके हैं कहा रील बनाया है, कैसी बनी है हैं? कुका बना दी तेन रील कैसी बनाई है? सेट है। आईडी को नाम तो बता, क्या नाम है आईडी को? हाँ यहाँ बता। मेरी आईडी को इंस्टाग्राम आईडी को कुकू कुमार 124। कुकू कुमार 124 तीनों तो पाई नारे कर लेते आईडी। कुकू के नाम तो ढूंढो ना, वो 124 ना मिल रही ना। 124 है लास्ट में, कुकू 124। अब भरी गई, थोड़ी सी तो भरी गई, इतनी सी भर नहीं है वो काम। आगे बाद में जाएंगे हम कहीं आज बाहर। सही है, लेंटर पर को लेंटर डल रो चल रो काम। आज वहाँ जाऊंगा मैं घूमने, सारी बीमार है बहुत जगह के लिए। अब इन हजारों जाना बात बनी तो फिर ले जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें।